हेलो स्टूडेंट, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा 27 जनवरी 2025 को अन्वेक्षक कम संगणक एवं सहायक सांख्यिकी अधिकारी परीक्षा इसका रिजल्ट आया है स्टूडेंट। यहाँ पे कैंडिडेट्स के रोल नंबर्स दिए गए हैं। अब क्या होगा स्टूडेंट, इसमें डीवी होगी। डीवी की बात यहाँ पे है कि कंप्यूटर का आधारभूत ज्ञान इसकी टेस्ट होगा इसका आपका, और टाइपिंग टेस्ट होगा कंप्यूटर का। तो यहाँ पे आपको दिया है कि कंप्यूटर के आधारभूत ज्ञान और कंप्यूटर पर हिंदी टंकण परीक्षा एवं अभिलेख सत्यापन सूची। तो ये सूची जो आई है आपकी, ये इसमें क्या होगा, कैंडिडेट्स के जो रोल नंबर आए हैं इनका पहले टाइपिंग टेस्ट होगा, और कुछ कुछ जो वैकेंसी हैं उनमें कंप्यूटर का टेस्ट होगा स्टूडेंट। तो देखते हैं यहाँ पे क्या क्या दिया गया है। तो सबसे पहले दिया है, एदत द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञापन संख्या यहाँ पे दी गई है दिनांक 7 फरवरी 2024 द्वारा अन्वेक्षक कम संगणक एवं सहायक सांख्यिकी अधिकारी परीक्षा 2023 के लिए विज्ञापन प्रकाशित किया गया था, जिसके क्रम में दिनांक 6, 7, 8 अक्टूबर 2024 को लिखित वस्तुनिष्ठ परीक्षा आयोजित की गई थी। ठीक है, फिर यहाँ पे क्या है, विज्ञापन में वर्णित वैकल्पिक विषयों की स्केलिंग एवं अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में उल्लेखित आवेदित पद को दृष्टिगत रखते हुए अन्वेक्षक कम संगणक एवं सहायक सांख्यिकी अधिकारी परीक्षा 2023 के लिए कंप्यूटर के आधारभूत ज्ञान, कंप्यूटर पर हिंदी टंकण परीक्षा आयोजित करने के साथ अभिलेख सत्यापन सूची पदवार निम्नवत निर्गत की जाएगी। तो स्टूडेंट यहाँ पे आपका पहले कंप्यूटर का टेस्ट होगा, उसके अकॉर्डिंग आपकी सूची तैयार की जाएगी, यहाँ पे लिस्ट बनेगी दोबारा से। अब यहाँ पे देखेंगे कि किस किस पोस्ट में कितने कैंडिडेट्स के रोल नंबर आए हैं, तो चेक कर लेते हैं स्टूडेंट यहाँ पे। तो देखो, सबसे पहला है पद नाम सहायक सांख्यिकी अधिकारी, सहायक शोध अधिकारी, अर्थ एवं संख्या विभाग। तो यहाँ पे कैंडिडेट्स के रोल नंबर दिए हैं, ये आप चेक करेंगे अच्छे से। इसके बाद देखेंगे यहाँ पे टोटल कितने आए हैं, टोटल 267 है, 267 है यहाँ पे, इसको चेक करेंगे स्टूडेंट। फिर उसके बाद है दूसरा पद नाम सहायक सांख्यिकी अधिकारी सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यम विभाग का है स्टूडेंट यहाँ पे। तो इसमें देखेंगे टोटल कितने कैंडिडेट्स के रोल नंबर आए हैं, तो 213 आए हैं यहाँ पे, इसको देख लेंगे। फिर तीसरा है आपका पद नाम सहायक सांख्यिकी अधिकारी वर्ग 2, कृषि एवं कृषक कल्याण विभाग का है स्टूडेंट। तो यहाँ पे कैंडिडेट्स के रोल नंबर दिए हैं, इसमें टोटल 37 है, तो ये भी आप देख लेंगे अच्छे से। इसके बाद में रोल नंबर चेक करने के बाद आप अच्छे से देख लेंगे आपका किस किस में टाइपिंग टेस्ट है, किस में आपका कंप्यूटर का टेस्ट है। ठीक है, फिर उसके बाद है पद नाम फोर्थ है सहायक सांख्यिकी अधिकारी डेयरी विभाग। ठीक है ना, डेयरी विकास विभाग का है ये, यहाँ पे है, इसमें टोटल 30 हैं, देख लेंगे, अपने रोल नंबर चेक करेंगे स्टूडेंट। फिर यहाँ पे दिया है पद नाम 5 का सहायक सांख्यिकी अधिकारी उद्यान एवं खाद्य प्रसंस्करण विभाग है, यहाँ पे आप देखेंगे टोटल 25 हैं, 25 रोल नंबर्स हैं यहाँ पे। अब इसके बाद देखते हैं, नेक्स्ट है पद नाम अन्वेक्षक कम संग्रहक सहकारी समिति का आया है यहाँ पे, इसको चेक करेंगे। यहाँ पे देखेंगे टोटल 215 है, 215 है यहाँ पे चेक। तो यहाँ पे एक नोट करके दिया है, अनुक्रमांक 802608 के अभ्यर्थी को गणित एवं सांख्यिकी विषय की परीक्षा के आधार पर दोनों विषय में सम्मिलित किया गया है। अभिलेखों के सत्यापन में उक्त विषयों की शैक्षिक अर्हता से संबंधित अभिलेखों का परीक्षण किया जाएगा। तो ये जो अनुक्रमांक है यहाँ पे, इस अभ्यर्थी को दोनों के लिए दोनों विषय में सम्मिलित है ये, तो इसके लिए यहाँ पे इसका शैक्षिक अर्हता के आधार पर इसका परीक्षण किया जाएगा। तो आप इसको चेक कर लेंगे जिसका भी है ये। अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे है पद नाम 7, यहाँ पे अन्वेक्षक कम संगणक उच्च शिक्षा का है स्टूडेंट यहाँ पे। तो उच्च शिक्षा में टोटल कितनी पोस्ट थी, एक पोस्ट थी, और एक पोस्ट के लिए 6 लोगों को बुलाया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे टोटल है 6। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे पद नाम 8वां है सांख्यिकी सहायक महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास विभाग का है स्टूडेंट। तो यहाँ पे आप चेक करेंगे अपने रोल नंबर, तो ये है टोटल है 228 है। इसमें भी यहाँ पे एक नोट करके दिया है, अनुक्रमांक 802608 के अभ्यर्थी को गणित एवं सांख्यिकी विषय की परीक्षा के आधार पर दोनों विषयों में सम्मिलित किया गया है। अभिलेखों के सत्यापन में उक्त विषयों की शैक्षिक अर्हता से संबंधित अभिलेखों का परीक्षण किया जाएगा। तो स्टूडेंट ये नोट वाला जिसका अनुक्रमांक ये है, तो आप इसको चेक कर लेंगे है। अब आगे बढ़ते हैं, अब है 9th है पद नाम अन्वेक्षक
संगणक महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास विभाग। तो यहाँ पे रोल नंबर दिए गए हैं, तो टोटल यहाँ पे हैं आपके 218 हैं, तो ये आप चेक करेंगे। यहाँ पे भी नोट करके दिया है, अनुक्रमांक 802608 का के अभ्यर्थियों के लिए गणित एवं सांख्यिकी विषय की परीक्षा के आधार पर दोनों विषयों में सम्मिलित किया गया है। अभिलेखों के सत्यापन में उक्त विषयों की शैक्षिक अर्हता से संबंधित अभिलेखों का परीक्षण किया जाएगा। तो स्टूडेंट यहाँ पे आप देख लेंगे इसको। फिर यहाँ पे कह रहा है उपरोक्त सूची के संबंध में निम्नवत सूचित किया जाता है। तो यहाँ पे आपको कुछ नोट दिए हैं, तो इस नोट को आप अच्छे से रीड करेंगे। यहाँ पे है उपरोक्त पद क्रमांक 6, 8 और 9 के लिए कंप्यूटर के आधारभूत ज्ञान की परीक्षा आयोजित की जाएगी। ठीक है, और पदनाम देखो 6, 8 और 9 को क्या होगा, कंप्यूटर का टेस्ट होगा यहाँ पे आपका, और पदनाम 7 है जो इसके लिए कंप्यूटर पर हिंदी टंकण परीक्षा होगी। तो 7 जो वाला ये है, देखो आप 7 वाला देख लेते हैं कौन सा है, ये वाला है 7 वाला। ठीक है ना, जिसमें केवल एक पोस्ट है, इसके लिए आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, और बाकी जो ये दिए हैं इनका एग्ज़ाम होगा आपका, समझ रहे हो ना। तो ये जो हैं 6, 8 और 9 जो पदनाम, इसको देख लेंगे आप, इसमें आपका कंप्यूटर का एग्ज़ाम होगा। अब आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ पे कह रहा है इसके साथ ही अभ्यर्थियों के अभिलेखों का परीक्षण उनके द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में किए गए दावों एवं विज्ञापन में वर्णित अर्हता के आधार पर किया जाएगा। जो आपने अपना फॉर्म फिल किया होगा, तो ये उसका बता रहा है। अभ्यर्थियों से पदों हेतु ऑनलाइन वरीयता की भी प्राप्त की जाएगी, कह रहा है। उपरोक्त परीक्षा में सफल एवं अभिलेखों के परीक्षण में अर्ह तथा अभ्यर्थियों द्वारा पद हेतु प्रदान की गई वरीयता व मेरिट के आधार पर अंतिम चयन परिणाम घोषित किया जाएगा। पद नाम 7 जो है, इसके लिए कंप्यूटर पर हिंदी टंकण परीक्षा में प्राप्तांक को लिखित वस्तुनिष्ठ परीक्षा के प्राप्तांक को जोड़कर मेरिट निर्मित की जाएगी। ठीक है ना। जो पदनाम 7 है उच्च शिक्षा विभाग वाला है, तो उसको आप देख लेंगे अच्छे से, उसमें आपका कंप्यूटर का टाइपिंग वाला होगा। इसके आधार पर अभ्यर्थियों द्वारा प्रस्तुत पदों की वरीयता एवं मेरिट लिस्ट के आधार पर इस पद हेतु चयन परिणाम घोषित किए जाएंगे। ठीक है ना, तो इसको आप देख लेंगे। अब इसके बाद दूसरा नोट दिया है, उपरोक्त सूची यहाँ पे है उच्च न्यायालय नैनीताल में लंबित रिट याचिका संख्या 251 ऑफ 224 यहाँ पे दिया है अनिल कुमार राव बनाम उत्तराखंड राज्य एवं अन्य एवं SPA नंबर 62 ऑफ 2024 विकास कुकरेती एवं उत्तराखंड राज्य एवं अन्य में उच्च न्यायालय द्वारा पारित किए जाने वाले अंतिम निर्णय के अधीन रहेगी। तो इस नोट को भी देख लेंगे। अब यहाँ पे 3 वाला दिया है, कंप्यूटर के आधारभूत ज्ञान कंप्यूटर पर हिंदी टंकण परीक्षा अभिलेख सत्यापन की तिथि इत्यादि से संबंधित विस्तृत कार्यक्रम आयोग की वेबसाइट पर पृथक से प्रसारित किया जाएगा। उक्त सूची के क्रम में अंतिम उत्तर कुंजी आयोग की वेबसाइट पर प्रसारित की जाएगी। ये तो ठीक है, आप देख लेंगे इसको। फिर इसके बाद 4th कह रहा है, उपरोक्त अनुक्रमांक के अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि कंप्यूटर के आधारभूत ज्ञान की परीक्षा कंप्यूटर पर हिंदी टंकण परीक्षा अभ्यर्थियों के अभिलेखों के सत्यापन के निम्न में विस्तृत कार्यक्रम 1 सप्ताह के अंदर आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित किया जाएगा। तो उसको देख लेंगे आप। ठीक है। फिर इस संबंध में समाचार पत्रों के माध्यम से अभ्यर्थियों को पृथक से कोई सूचना प्रदान नहीं की जाएगी। उक्त के क्रम में अभ्यर्थियों का परामर्श दिया जाता है कि आयोग की वेबसाइट का नियमित रूप से अवलोकन करते रहें। तो स्टूडेंट यहाँ पे आप देखेंगे जो आयोग की साइट है, यहीं से आप इसकी जानकारी मिल सकती है आपको। तो बाकी न्यूज़पेपर से नहीं दिया जाएगा, कह रहा है आयोग। तो आयोग की साइट से आप चेक करेंगे। फिर यहाँ पे दिया है 5वां, यह भी सूचित किया जाता है कि सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत प्राप्तांक से संबंधित सूचना अंतिम चयन परिणाम से पूर्व प्रदान नहीं की जाएगी। तो स्टूडेंट ये नोटिफिकेशन आया है, इसको चेक करेंगे और अपना रोल नंबर देखेंगे अच्छे से, और इसको आप अच्छे से देख लेंगे स्टूडेंट। थैंक यू।